जिस किसी व्यक्ति को साइनस की दिक्कत है या फिर आपको बहुत ज्यादा सर्दी जुकाम लगता है, एलर्जी बार बार हो जाती है, छींकें बहुत ज्यादा चलती है, तो सर्दी के मौसम में थोड़ा सा रात को सोते समय पर नस्य क्रिया कर लेनी चाहिए, जिससे सर्दी जुकाम, साइनस, एलर्जी ये नहीं रहती। आपको गाय का देसी घी लेना है, उसे गर्म कर लेना है और दो दो बूंद अपने दोनों नाक के छेद के अंदर अगर आप रात को सोकर डालकर सो जाते हैं तो आप देखते हैं कि आपका नाक पूरी तरह से खुला हुआ रहता है, कोई इन्फेक्शन नहीं लगता और आपकी एलर्जी भी खत्म हो जाती है। तो सर्दी के मौसम में अपने नाक की इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप इस उपाय को कर सकते हैं।